हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ देवलीना। वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बंगाली लाल लाल मुर्गी झोल यानी चिकन करी। तो रेसिपी का फुल वीडियो मैं बहुत पहले अपलोड कर दिया है। जो लोग अभी तक नहीं देखा है, दिए हुए लिंक पे जाके एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहा है, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है, उन सभी को ढेर सारा प्यार, बहुत सारा थैंक यू। तो फिलहाल आज के लिए टेक केयर, बाय बाय। फिर मिलूंगी नए व्लॉग, नए वीडियो, नए रेसिपी के साथ।